जी अस्सलाम वालेकुम। ये देखें जी, मैंने अभी अपने मेरे क्लोज जो थे वो ना मैं धोबी से धुलवाता था। तो अभी मैंने ये ऑटो जो है वो मशीन ली है, वॉशिंग मशीन। तो इसके ज़रिए अब ये मेरे जो कपड़े हैं ये खुद ही साफ़ करेगी, खुद ही ड्राई करेगी और रेडी करके जो है वो मेरे बैग में जाएंगे। तो ये चीज़ें मैं इंग्लैंड वगैरह जो पूरी 45 कंट्रीज़ में मैं फिरा हूँ, तो ये अब जाके मैंने ली है, वरना मैं